जंपर हो चुका है। जंपर करने के बाद जैसे कि देखा आपने कि मैं यहाँ पर फिंगर लगा रहा था तो डिस्प्ले आ जा रहा था। अब मैं डायरेक्टली इसको लगा देता हूँ। हाय डियर स्टूडेंट, मल्टीटेक में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके पास लेके आया हूँ डेल, आपके पास जो है बोस्ट्रो 15 का हमारे पास एक बोर्ड है, डेल इंस्पिरॉन 15 का, जो कि इस बोर्ड में है 7 बीप का एरर है, जो हम लोग देखेंगे इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो वो चीजें मैं आपको आज प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। जैसे मैं डीसी पावर सप्लाई से इसको कनेक्ट करता हूं और इसमें 7 बीप का एरर आ रहा है, वो हम देखेंगे कि कैसे हम इसे सॉल्व कर सकते हैं, जो कि इस डेल के बोर्ड को में जो 7 बीप का एरर है वो कैसे हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं और ये प्रॉब्लम कहां से आता है। और जनरली देखा जाए तो ये 7 बीप का जो एरर होता है वो ग्राफिक का होता है। किसका होता है? जो देख रहे हैं अपने पास ये बीप का साउंड देखने को मिल रहा होगा, ये टोटल 7 बीप का एरर हमारे पास देखने को मिलता है। तो इस एरर को आप लोग कैसे रिजॉल्व करेंगे वो सारी चीजें मैं आपको आज बताऊंगा इस वीडियो में, कि इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। राइट, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया था कि डेल इंस्पिरॉन 15 में जो होता है, और यहाँ पर कुछ ट्रैक होते हैं एलपीसी का जो होता है आपके पास ट्रैक, जो कि मैंने इस बोर्ड में ऑलरेडी वो रिपेयर कर दिया है, बट लेकिन फिर भी ये बोर्ड जो है आपके पास 7 बीप का एरर शो कर रहा है और इस बोर्ड में डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो इस बोर्ड को हम कैसे रिपेयर करेंगे वो सारी चीजें जानेंगे। और ये हमारा बोर्ड जो है एक स्टूडेंट लेके आए हैं और जिसमें 7 बीप का एरर है, और इनका नाम है शमीर खान। और कहाँ से हैं आप? नेपाल से। टोटल कितने जगह इस बोर्ड को अभी तक दिखा चुके हैं आप? बोर्ड को 5 जगह दिखा चुके हैं। कहाँ पर दिखाए थे? नेपाल में ही दिखाए थे या दिल्ली में दिखाए? ये इंडिया में आप बिहार का पटना, मोतिहारी, मुजफ्फरपुर और दिल्ली में भी एक जगह दिखा चुका है। फिर भी वो 14,000 का खर्च हो चुका है। फिर उन लोगों ने लिया और नहीं रिपेयर हो सका, फिर भी उन लोगों ने हमारा टाइम वेस्ट हुआ, इसके लिए वो 500,000 इसे करते हुए इतना खर्च हो चुका है। और बट लेकिन फिर भी आपका बोर्ड जो है सो रिपेयर नहीं हुआ जी। तो यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने इस बोर्ड में फाइंड आउट किया है, तो इस बोर्ड में जो प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि इस प्रॉब्लम किस चीज का है। तो जैसे मैं इसको कनेक्ट किया, कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे बोर्ड को लैपटॉप से कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे कनेक्ट करने के बाद 7 बीप का एरर है इसमें और बोर्ड में डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो मुझे एक चीज का इश्यू मिला है इस बोर्ड में, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, स्मेटिक के अंदर 10 नंबर पिन पे ऑल सिस्टम पावर गुड, इसका है ऑल सिस्टम पावर गुड का प्रॉब्लम है। जैसे कि अगर मैं इस बोर्ड में दिखाऊं तो इसके अंदर जितना भी सेक्शन है वो सारे सेक्शन पे आउटपुट सप्लाई बन रहा है। सारे सेक्शन पे क्या है? आउटपुट सप्लाई बन रहा है, जो बनना चाहिए हर एक सेक्शन पे। तो जैसा कि मैं दिखा रहा हूं कि इसके अंदर जितने भी इसमें सेक्शन है, सारे सेक्शन का क्या है कि आपके पास इसके अंदर, तो हम लोग फाइनली जो चेक करते हैं, जो बोर्ड में सीक्वेंस क्या होता है बोर्ड को चेक करने का, बोर्ड में यानी पहला पावर कौन सा बनता है, सेकंड नंबर पे किसका बनता है, तीसरे नंबर पे किसका बनता है, वो सारी चीजें आपको पता होना चाहिए, जब इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। जो कि मैंने आपको बताया कि एम्पियर अगर डिजिटल मल्टीमीटर में 0.10 अगर शो करता है तो उस कंडीशन में बोर्ड में रैम सेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है। किससे रिलेटेड प्रॉब्लम होता है? रैम से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है। जनरली आप लोग करते क्या है कि अगर कॉइल पे सप्लाई देखा कि ये बन रहा है तो यानी रैम सेक्शन ओके, यही करते हैं। वीआरएम पे सप्लाई बना तो वीआरएम सेक्शन ओके, यही करते हैं। पीसीएच के कॉइल पे अगर सप्लाई बन रहा है तो पीसीएच सेक्शन ओके। लेकिन हम कहते हैं कि ऐसा चेक करने की कोई जरूरत नहीं। हर एक सेक्शन का आपको जो चेक करना है वो पावर गुड भी चेक करना होता है। क्या चेक करना होता है? पावर गुड भी चेक करना होता है। जैसे कि मैं इस बोर्ड में जो देख पा रहा हूँ कि 7 बीप का प्रॉब्लम है, जो कि आप लोग देख रहे हैं कि बीप भी आ रहा है। और आपको जो स्टार्ट करना होता है, जनरली आपके पास स्टेप डाउन सेक्शन हो गया। जैसे सपोज कि स्टेप डाउन सेक्शन ओके है जब भी आपका बोर्ड रन हो रहा है। स्टेप डाउन सेक्शन में कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आपका बोर्ड ही ऑन नहीं होता है। ठीक है,
और उसके बाद दूसरा नंबर पे जो आता है वो सेक्शन, यानी 4th जनरेशन के बाद जितने भी लैपटॉप हैं उसके अंदर जो ऑन होता है वो रैम सेक्शन पहले ऑन होता है। कौन सा सेक्शन ऑन होता है? रैम सेक्शन ऑन होता है पहले, और जो कि ये रीडिंग भी शो कर रहा है वो रैम सेक्शन से रिलेटेड ही प्रॉब्लम शो कर रहा है। बट लेकिन यहाँ पर देखने के बाद तो ये पता चल रहा है कि रैम सेक्शन ओके, जो कि मैं यहाँ पे अगर देखूं रैम सेक्शन के अंदर, जो रैम सेक्शन का आईसी का नंबर है PU4901, यहाँ पे टाइप करेंगे PU4901, PU4901। जैसे कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो रैम का सारा सप्लाई तो हमारा बन रहा है, तभी हमारा बोर्ड भी ऑन हो रहा है प्रॉपर, नहीं तो ऑन भी नहीं होता। जो कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो हमको लास्ट में सबको क्या चेक करना होता है, लास्ट में यहाँ पर देखिए कि पावर गुड का सिग्नल है जो कि यहाँ पर बनना चाहिए, और यहाँ पर DY एक रजिस्टर लगा हुआ जो 3.3 की सप्लाई इस पे आ रहा है, और यहाँ पर DY यानी रजिस्टर जो DY का मतलब है, जो कि डेल के बोर्ड में खास करके मैंने आपको बताया था कि DY का मतलब होता है यानी डोंट स्टिफ, यानी वो कंपोनेंट वहां पर एग्जिस्ट नहीं होगा, यानी ट्रैक तो होगा वहां पर बट कंपोनेंट नहीं होगा। तो यहाँ पर जैसे कि मैं देख रहा हूँ 20 नंबर पिन पे पावर गुड का सिग्नल है। किसका सिग्नल है? पावर गुड का सिग्नल है, जो कि मैं यहाँ पर लगाने के बाद बोर्ड ऑन करके मैं पावर गुड यहाँ पर चेक कराता हूँ, क्योंकि रैम वोल्टेज सारा चीजें बन रहा है। तो लास्ट का हमारा पावर गुड का सिग्नल होता है, जो कि 20 नंबर पिन पर 1.5 की सप्लाई यहाँ पर बन रहा है, यानी पावर गुड यहाँ पर क्या है? लो है। पावर गुड क्या है यहाँ पर? लो है, जो कि इस पे कितना होना चाहिए? 3.3 वोल्ट होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 3.3, क्योंकि यहाँ पर जाने के बाद अगर मैं इस पावर गुड VTT को कॉपी करता हूँ, ठीक है, जो कि 1.35 लिखा रहा है, जो कि यहाँ पर वो चीजें बन रहा है लेकिन फिर भी बोर्ड में डिस्प्ले नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर इसको कंट्रोल C करता हूं मैं, और यहाँ पे कंट्रोल V करता हूं। जनरली अगर हम बात करें ये VTT का जहां पर भी जा रहा है, तो ऑलरेडी यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूं, तो यहाँ पर रजिस्टर लगा के जो 3.3 की सप्लाई यहाँ पर किया गया है, ठीक है, यहाँ पर रजिस्टर लगा के 3.3 की सप्लाई किया गया है, और ऑल पावर गुड निकल के यहाँ पे जो है IO के 10 नंबर पिन पे जा रहा है। कितने नंबर पिन पे जा रहा है? 10 नंबर पिन पे जा रहा है। तो यहां से कंट्रोल V करेंगे हम। कंट्रोल V करने के बाद ऑल पावर गुड को यहां से कॉपी करेंगे, कंट्रोल C, और यहां से कंट्रोल V, यानी जहां से आउट हुआ है वहां पर पहुंचना भी चाहिए, जो कि IO के पिन पे जाता है। IO के हमारे पास देखेंगे यहाँ पर 10 नंबर पिन पे जाता है और PCH पे जाता है, यानी IO पे भी पहुंचना चाहिए और PCH पे भी पहुंचना चाहिए। अगर सभी का पावर गुड वहां पर नहीं पहुंचेगा तो ग्राफिक से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। ये तो यानी ग्राफिक का भी एरर दिखाएगा, फिर यानी 7 बिप का एरर दिखाएगा। इस वजह से इसमें 7 बिप का एरर शो कर रहा है हमारे पास, जो कि यहाँ पर मैं देख रहा हूं, यानी रैम का भी पावर गुड बन रहा है और सारा चीजें बन रहा है। तो मैं इसको जनरली बाईपास करना चाहूंगा, जो कि 1.9 की सप्लाई बन रहा है, जो कि इस पे बनना चाहिए 3.3 की सप्लाई। क्या बनना चाहिए? 3.3 की सप्लाई। तो जहां तक कि मैंने इस बोर्ड में स्टडी करने के बाद इस टॉपिक को मैंने कवर किया, तो इसमें मेरे को जो चीजें फॉल्ट लगा उस चीजों को मैंने आपके सामने दिखाया। तो यहाँ पर जो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर, तो ये चीजें हमारे पास पावर गुड जो है 1.5 का ये है 3.5, इसको कॉपी करेंगे और यहां से कंट्रोल V करेंगे। तो यहां पर सिग्नल यहां पर आउट हो रहा था, और ये सिग्नल पे क्या है, सप्लाई हमारे पास लो है, जिस वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम देखने को हमें मिल रहा है। तो जनरली यहां पर एक रजिस्टर लगा हुआ है, देख रहे हैं DY का, जो कि यहाँ पर नहीं है। जो यहाँ पर रजिस्टर जो है 20 किलो का है। कितने किलो का है? 20 किलो का है। तो इस जगह पे मैं 20 किलो पे, आप लोग जानते हैं कि जंपरिंग नहीं कर सकते, बट लेकिन यहाँ पर मैं जंपर का ही यूज करूंगा, यहाँ पर बट मैं जंपर का ही यूज करूंगा, इसलिए क्योंकि आगे जाकर वो 3.3 में ही कन्वर्ट हो रहा है। किसमें कन्वर्ट हो रहा है? 3.3 में ही जाके आगे कन्वर्ट हो जा रहा है IO पे जाने के बाद।
तो यहाँ पर कंट्रोल सी करने के बाद यहाँ पर ये सप्लाई नहीं है, तो यहाँ पर एक रजिस्टर हमारे पास एग्जिस्ट है जो कि ऑलरेडी 3.3 की सप्लाई यहाँ पर मिलेगा, जो कि यहाँ पर देखेंगे इस पॉइंट पे 3.3 की सप्लाई बन रहा है और इस वाले पे 3.3 की सप्लाई नहीं आ रहा है, जो कि 1.5 के अप्रोक्स दिखा रहा है। तो यानी इस पिन को और इस पिन से अगर जंपर कर दे तो मे बी हमारा काम बन जाएगा। तो यहां से मैं जंपर वायर का यूज करूंगा और इन दोनों पिन पे जंपर कर दूंगा। मैं क्या कर दूंगा? जंपर कर दूंगा और उसके बाद देखेंगे इसमें से प्रॉब्लम रिजॉल्व होता है या नहीं होता है। थोड़ा सा आयरन गर्म होने में टाइम लगेगा, देखते हैं। हाँ 20 किलो ओम का अगर रजिस्टर वहां पर लगा देंगे तो भी हमारा काम हो जाएगा जनरली, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो आइडेंटिफाई किया था, जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे 10 का ही रीडिंग शो कर रहा है ना, बट लेकिन यहाँ पर मैं अगर फिंगर लगाता हूँ तो ये देखिए एम्पियर यहाँ पर बढ़ गया है, एम्पियर बढ़ गया है और यहाँ पर देखिए बीप करना भी बंद हो जाएगा और बोर्ड में डिस्प्ले भी आएगा। देख रहे हैं एम्पियर बढ़ गया है यहाँ पर और बोर्ड में डिस्प्ले भी आएगा। थोड़ा टाइम लगता है इस बोर्ड में आने में, डिस्प्ले देखिए डिस्प्ले भी पहुंच गया और बीप का साउंड भी अभी आ रहा है, क्योंकि वो सिग्नल मिसिंग है इसलिए बीप आ रहा है। उसको मैं लगा दूंगा तो सॉल्व हो जाएगा। तो अभी भी इसमें बीप कर ही रहा है, तो इसको पहले हमें क्या करना होगा? रिपेयर करना होगा। इसको क्या करना होगा? रिपेयर करना। देखिए डिस्प्ले आ चुका है, क्योंकि इस पे अगर मैं जंपरिंग करता, क्योंकि हमारे हाथ जब उस पे लगाते हैं तो हाथ से क्या होता है, थोड़ा अर्थ मिलता है उसको, जिस वजह से बोर्ड में डिस्प्ले आ जा रहा है। तो यहां से इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेंगे, यहां से जंपर कर देते हैं इस पॉइंट को। तो एक हमारे पास जंपर वायर भी यहां पर अवेलेबल है और इस पॉइंट को मैं जंपर कर देता हूं। थोड़ा सा पेस्ट का भी यूज करेंगे। जंपर हो चुका है। जंपर करने के बाद जैसे कि देखा आपने कि मैं यहाँ पर फिंगर लगा रहा था तो डिस्प्ले आ जा रहा था। अब मैं डायरेक्टली इसको लगा देता हूँ, अपने आप ही एम्पियर बूस्ट हो गया। अब यहाँ पे अब थोड़ा सा टाइम लगेगा डिस्प्ले आने में। और यहाँ पर बोर्ड में डिस्प्ले भी आ चुका है। मुझे कुछ करने की जरूरत भी नहीं पड़ा, बस एक छोटा सा सिग्नल बोर्ड में इतने सारे प्रॉब्लम को क्रिएट करा, जो कि ये बीप करना साउंड बंद हो गया और हमारा बोर्ड भी फाइनली रिपेयर हो चुका है। तो टोटली हमारे पास ये बोर्ड जो घूम के आया था 4 से 5 जगह पे ये रिपेयर होके आया हुआ था, फिर भी नहीं होता है। छोटा छोटा प्रॉब्लम होता है जो फाइंड आउट नहीं कर पाते, जिस वजह से आपका बोर्ड रिपेयर नहीं हो पाता। तो इस वीडियो को, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। थैंक यू एंड सो मच।